हेलो एवरीवन, आज की वीडियो बहुत ही खास है क्योंकि आज की इस वीडियो में हम आपको सुनाने वाले हैं सूर्य की आवाज़, द साउंड ऑफ द सन। जी हाँ, आपने सही सुना, सूर्य की आवाज़, जिसको डिकोड किया है नासा के वैज्ञानिकों ने। सूरज भी आवाज़ पैदा करता है। सूरज की आवाज़ को सुनाने से पहले आपको बताते हैं कि इसकी खोज कैसे हुई। वैज्ञानिकों ने सूर्य द्वारा उत्सर्जित बदलती प्रकाश तरंगों को डॉपलर ग्राफ नामक उपकरण से नापा, जो सौर और हेलियोस्फेरिक वेधशाला सोहो पर लगा था। नापे गए प्रकाश परिवर्तनों को कंप्यूटर मॉडल द्वारा ध्वनि तरंगों में बदला गया, जो प्रकाश तरंगों और ध्वनि तरंगों के बीच संबंधों के आधार पर किया गया। सोहो यूरोपियन स्पेस एजेंसी और नासा के बीच अंतर्राष्ट्रीय सहयोग की एक परियोजना है, जिसके द्वारा सूरज की आवाज़ का रिकॉर्ड किया गया। आप यदि सूर्य की सभी आवाज़ों को सुनना चाहते हैं तो वीडियो को बिना स्किप किए पूरा देखना। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को, दबाएं बेल आइकन ताकि हमारी आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको